तो हाय फ्रेंड्स, आपका फिर स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल टेक्निकल राहुल में। और आज आपके लिए आया हूँ वॉइस चेंजिंग ऐप। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। चैनल पे नया है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर दीजिएगा। तो चलिए गाइस, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो मैं आपको बता दूंगा कि आपको कहाँ से ये ऐप जो कि डाउनलोड करनी है। तो चलिए, सिंपल सा आपको इस ऐप को इंस्टॉल करके ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस टाइप से इंटरफेस आ जाएंगे। तो आपको सिंपल सा यहाँ पर स्टार्ट वाला जो कि ऑप्शन दिख रहा है, आपको यहाँ पर सिंपल सा स्टार्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने दो ऑप्शन आ जाते हैं, एक रिकॉर्ड मूवी, एक चूज मूवी। अगर आप रिकॉर्ड करके जो कि वॉइस चेंज करना चाहते हैं तो उस पर क्लिक कीजिएगा फर्स्ट वाले पे। और अगर आपके पास मूवी पहले से, यानी जो कि वीडियो आपका जिसमें वॉइस इफेक्ट डालना है वो पहले से ही है, तो आप चूज मूवी पे क्लिक कीजिएगा। चलिए, मैं चूज मूवी पे क्लिक करता हूँ और मैं यहाँ पर से एक कोई सा भी वीडियो जो कि तो ये वीडियो मैंने ले लिया जो कि मेरा ही खुद का है। तो आपको सिंपल सा करना क्या होगा कि आप जिससे वीडियो लेंगे तो आपके सामने कुछ इस टाइप से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर नीचे कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाएगा। तो गाइस, ये इसलिए दिया गया है, अगर आपको कुछ खास जगह पे अगर आपको वॉइस चेंज करनी हो तो आप वहां से इसे सिलेक्ट करके कुछ खास जगह से भी वॉइस चेंज कर सकते हैं। तो हमें तो अभी पूरे वीडियो की वॉइस चेंज करनी है। तो आपको सिंपल से करना ये होगा कि आपको यहाँ पर स्टार्ट पर क्लिक करना होगा। जैसे आप स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो लोडिंग लेगा थोड़ी सी, और उसके बाद जो कि आपके इस टाइप से ओपन हो जाएगा। तो गाइस, इस प्रकार से आप जो कि मैं आपको पूरी वॉइस जो कि सुना के बता देता हूँ। तो चलिए, मैं आपको पूरी वॉइस जो कि सुना के बता देता हूँ कि इसमें जितनी भी वॉइस है आपको पूरी सुना के मैं A to Z बता देता हूँ। वॉइस चेंजर ऐप जो कि बेस्ट है, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। चैनल सब्सक्राइब करके तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो देखा आप सबने कितनी सारी इसमें वॉइस चेंजिंग इफेक्ट आपको देखने को मिल जाते हैं। तो गाइस, इस प्रकार से आप अपने जो कि साउंड में वीडियो में आप जो इफेक्ट डाल सकते हैं। और आपको सिंपल से ये करना होगा कि यहाँ पर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिया जाएगा, यहाँ पर सेव का। तो आप जैसे यहाँ पर सेव करेंगे तो आप जो भी आपने जो भी साउंड में इफेक्ट डाली होगी यहाँ पर से आप जैसे सेव करेंगे तो आपको पूरा वीडियो वॉइस चेंज होके जो कि आपके पास गैलरी में सेव हो जाएगा। तो बस दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। और ऐप लिंक आपको मेरे नीचे मिल जाएगी।